वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। आज हम गिगली वालों की फ्रूटी मैक्स जेली फ्रूट फ्लेवर है, इसका हम रिव्यू करेंगे। और ये बहुत ही मज़ेदार और कैसी है टेस्ट में, मीठी है खट्टी है, ये हम आपको इस वीडियो के अंदर बताएंगे। और इसका रेट क्या है, होलसेल पे किस तरह मिलेगी, इसका प्राइस क्या है, बॉक्स के अंदर पीसेस कितने होते हैं, सारा कुछ हम आपको तफसील के साथ वीडियो के अंदर बताएंगे। वीडियो का लिंक जो है वो हमारी डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है। और जाते जाते मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देगा ताकि इस तरह की बहुत सी वीडियोज़ आपको मिल सके। अल्लाह हाफिज़।